बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप लोग सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। तो गाइस, आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त और न्यू स्टाइल आइडियाज़। आई होप कि ये आप लोगों को पसंद आएंगे। तो गाइस, आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ जो आप लोग देख रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त ड्रेस हैं जो कि कैजुअल ड्रेसेस के लिहाज से भी आप लोग पहन सकते हैं। उसके साथ आप कलर कंट्रास्ट देख सकते हैं, नेक स्टाइल देख सकते हैं, किस तरह से डिफरेंट स्टाइलिंग में जो है हमारा जो नेक स्टाइल बनाना, यानी कि गलों की स्टाइलिंग हुई हुई है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं। या स्लीव्स पर आप लोग एम्ब्रॉयडरी देख रहे हैं, इतनी खूबसूरत है। और जो है कटिंग स्टाइल देख सकते हैं किस तरीके से वन साइड कटिंग स्टाइल हुआ था और वन साइड स्टिच हुई थी, बहुत ज़बरदस्त है। आई होप कि ये आप लोगों को पसंद आएंगे। बहुत ही न्यू आइडियाज़ हैं और डिफरेंट वे हैं, जो कि अगर आप लोगों को स्टिचिंग आती है तो आप लोग घर में इजीली इस तरीके से जो है डिज़ाइनिंग कर सकते हैं, आइडिया कर सकते हैं। अगर नहीं भी आती है तो आप अपनी जो है टेलर से, जिनसे आप लोग कपड़े स्टिच करवाते हैं, तो उनसे भी इस तरह की डिज़ाइनिंग करवा सकते हैं। इसमें आप लोगों को हम लोग इसलिए आइडिया देते हैं ताकि आप लोग एक बेहतर और न्यू डिसीजन देख सकें, न्यू डिज़ाइन देख सकें, जिससे आप लोगों को इजीली आसानी हो सके कि आप लोगों को किस तरह की स्टिचिंग या किस तरह से लेना है ड्रेस। अगर आप लोग ऑर्डर पे भी लेते हैं तो हम लोगों को ऑर्डर पे भी अवेलेबल होते हैं। आप लोगों को आई होप कि ये गाइस पसंद आएंगे। तो साथ साथ आप लोग प्लीज़ मेरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और आप लोग देखेंगे मेरे इस चैनल में आप लोगों को बहुत से आइडियाज़ देखने को मिलेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्यारे और डिफरेंट वे में हैं। हर तरह की स्टाइलिंग है, हर तरह के फैशन के लिहाज से वीडियोस हैं, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ही अच्छी वे में, और आप लोगों को बहुत अच्छा आइडिया मिलेगा जिस वीडियो से। तो आप लोग इसमें अपनी मर्ज़ी से, अपनी पसंद के लिहाज से मेरे इस चैनल का रिव्यू कर सकते हैं और अपनी मर्ज़ी पसंद के लिहाज से बहुत से आइडियाज़ देख सकते हैं, जिसमें आप लोगों को जो है स्टिचिंग आइडिया या ड्रेस फैशन स्टाइल्स, नेक स्टाइल, स्लीव स्टाइल, शूज़, बेडशीट आइडियाज़, बहुत सारी ऐसी वीडियो मिलेंगी जिसमें आप लोग मुतासिर होंगे और आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। तो गाइज़, अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। इससे आप लोगों को हर न्यू आने वाली वीडियो की अपडेट्स, नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। इससे हर न्यू आने वाली वीडियो आप लोग इजीली देख सकते हैं। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।